तो हेलो जी, नमस्ते सभी को। आज का दिन भी स्टार्ट हो गया है और यार मेरी तबीयत बिल्कुल ठीक नहीं है। मुझे खांसी और फीवर है अभी भी। और इसी से मुझे याद है यार, मुझे मेडिसिन भी लेनी है अभी। यार इतनी गोलियां कौन देता है। तो मेडिसिन लेके मैं चली गई टेरेस पे पढ़ने के लिए, क्योंकि भाई कुछ भी हो पढ़ाई तो करनी ही है। और पढ़ते पढ़ते कभी इवनिंग हो गई पता ही नहीं चला। तो इवनिंग में मैंने ये अपनी टी ले ली। मुझे बिल्कुल चाय पसंद नहीं है, पर फिर भी यार गले की वजह से पीनी पड़ रही है। फिर मैं जल्दी किसी काम से मार्केट, और ये काम था यार मुझे स्वीट्स लेनी थी घर के लिए। तो फिर मैं मार्केट से वापस घर आ गई। अब अगर आपको वीडियो अच्छी लगी है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए।